अशोक गहलोत ने अरावली पहाड़ियों को बचाने के लिए बड़ा कदम उठाया। अगर वो लड़ने के लिए आगे आ गए तो मैं आपको बता दूं कि रोकने के लिए आपका सिस्टम फेल हो जाए। कौन लड़ेगा इस राजस्थान के लिए? ये वीरों की धरती है, शूरवीरों की धरती है। कहाँ गया वो वीर? मैं लड़ूंगा इस राजस्थान के लिए, चाहे कितना ही बर्बाद हो जाऊं। अरावली प्रमुख महानगर राजस्थानी अरावली संस्कृति को आधार है। हम लोगों को मतलब हमारी संस्कृति को, हमारे इतिहास को खत्म हो। जल, जमीन, जंगल, इनका भी खात्मा